गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक इन द मैथ्स क्लास फॉर स्टैंडर्ड 7. आई एम योर मैथ्स टीचर. सो लास्टली वी डिड कंप्लीटेड अवर चैप्टर नंबर 2, राइट? नाउ इन दिस वीडियो सेशन वी विल कंटिन्यू विद अवर नेक्स्ट चैप्टर विच इज़ डेटा हैंडलिंग. सो इन डेटा हैंडलिंग, वॉट इज डेटा? डेटा इज अ सेट ऑफ द नंबर्स विच इज़ कलेक्टेड ओवर द एग्जाम, ओवर द रन्स और वॉट एवर द थिंग. सपोज एक क्रिकेट मैच है, उसमें सचिन ने इतने स्कोर किए, द्रविड़ ने इतने स्कोर किए, देन गांगुली ने इतने स्कोर किए. सो दैट स्कोर ऑफ डेटा, स्कोर ऑफ डिजिट विच इज़ कॉल्ड डेटा. सो यहाँ पे अब डेटा का एक एग्जाम्पल लेते हैं. सपोज देर इज़ अ डेटा गिवन, नॉट एनी किसका डेटा है पता नहीं, सब ओनली आई एम टेकिंग एनी एग्जाम्पल 1, 4, 5, 7, 4, 9, 5, 2, 6, 7, 5. So this is the one of the data set. Now we have to represent the data in the table form. How can we represent it? So for first of all, the data, then tally and frequency. So now what is the data here? 1, then see how many time it is 1? Only one time, so it is 1. Now how many time is it? It is 4. See next 4. So how many time it is 4? 1, 2. So it is 1 and 2, so I'll put 2. Now, how many times 5? 1, 2 and 3. So 5 is 3 times. 1, 2, 3. So that line should be denoted by these lines. Now the 7. How many times 7? 1 and 2. So 2 times is 7. So 7 is on 2 times. Now, what left? 9. How many times 9 is there? Only one time, so done. How many times 2 is there? That is only one time. How many times 6 is there? That is only one time. So that's how you can make the table. Now frequency of repeatings, 1 kitni bar repeat ho raha hai? 1 bar. 4 kitni bar repeat ho raha hai? 2 bar. 5 kitni bar repeat ho raha hai? 3 bar. 7 kitni bar repeat ho raha hai? 2 times. 9 1 times. 2 one time and 6 also one time. So that's how you can represent the data on the table form, on table form. So now moving on our next topic, range. Okay, so now in data handling we have to complete this some topics we have to understand. First of all data handling, then after range, then after mean, median, mode, bar graph, double bar graph, scale, and the lastly probability. So first of all data handling. So what is data handling? I already explained. Now what I have to do? Now next topic is range. What is range? So in the set of data, suppose the data is given 5, 7, 2, 4, 9. So this kind of data is given. There are five digits are there. That is a set of data. So the data is given. Now they told us, or as a question aata hai ki uski range find out karo. So as a big question aaye ki uski range find out karo. For the range, what we have to do? The range is what? The range is the difference between highest number and the lowest number. So here the difference between highest and lowest number. So what is the highest number here in this set? 9. And what is the lowest number here? It is 2. So the difference between highest minus lowest. So range is equal to highest number minus lowest number. So 9 minus 2, which is 7. So the range of this data is 7. Why? Because it is
the formula for the finding range is highest number minus lowest number of the data. So highest number of the data is 9 and the lowest number of data is 2 and the difference between them is 7. So range of the data is 7. Easy, aise aap range find out kar sakte ho. That kind of question will come in the exercise. Now moving on next topic, mean. Now this, how can we find the mean of the data? अभी यहाँ पे क्वेश्चंस दिए होंगे एक्सरसाइज में, कोई भी डेटा सेट दिया होगा, सेम एज आई एम रिपीटिंग 5, 2, 4, 6, 9, 8, सो दिस काइंड ऑफ डेटा इज गिवन एंड दे टोल्ड अस फाइंड द मीन, मीन फाइंड करना है. सो मीन के लिए फॉर्मूला है, मीन इज इक्वल टू सम ऑफ all observations divided by number of observation. So sum of all observation divided by number of all observation. So मतलब sum of all observation मतलब जो भी यहाँ पे observations दिए उसका क्या करना है, addition. Sum means addition. So करेंगे 5 + 2 + 4 + 6 + 9 + 8 डिवाइड बाई नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन. नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन मतलब कितने दिए हैं, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, सो डिवाइड बाई 6. सो नाउ मीन ऑफ दिस डेटा इज 5 + 2 इज वॉट, 5, 6, 7, 7 + 4, 8, 9, 10, 11, 11 + 6 इज 17, 17 + 9 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. So 36 + 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 and 36. So 36 divided by 6. So 6 6 are 36. So here the mean of the data is 6. So that's how you can find out mean. कोई भी data दिया हो उसका क्या करना है, sum of the data divide by number of the observation और number of the data. जितने भी data दिए उसके number और ऊपर उसका addition. उसको करने के बाद जो भी division करने के बाद जो बचेगा वो आपका होगा mean. So that's how you can find out the mean. Now next topic is median. Mean तो हमने find out कर लिया, अब अगर next topic आता है median. Median कैसे find out करें, median मतलब what? What is the meaning of median? See, for the same data set, we have to find out the median. Median means mid value. Mid value, जो कि बीच की value है. So, यहाँ पर बीच की value कौन सी होगी? Suppose, I'll add this. One of them, 3. Now, I have the value 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 values are there. So, यहाँ पर बीच की value हमको find out करनी है. तो सीधा सीधा यहाँ से ये नहीं बोल सकते, ये बीच में है तो 6 हो गया हमारा median. नहीं. The 6 is not median. First of all, हमको डेटा को क्या करना पड़ेगा, अरेंज करना पड़ेगा, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या तो डिसेंडिंग ऑर्डर में. सो वी हैव टू अरेंज द डेटा इन असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर. सो आई विल अरेंज इट इन असेंडिंग ऑर्डर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल द स्मॉलेस्ट नंबर 2, दिस इज डन. आफ्टर दैट 3, 4, 5, 6, 9, 8 and 9. सो दिस ऑल नंबर्स आर डन अरेंजिंग, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. Now, which value is in the middle of this whole data set? See, after 5 there is a 3 data and before 5 there is a 3 data. So 5 is a median. Median is equal to 5. So 5 is the median of this data set. So median find out karna very easy hai. कुछ नहीं करना, डेटा सेट को असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट करो, उसके बाद जो भी बीच की वैल्यू है उसको टेक एज अ मीडियन. सो इट इज़ द मीडियन ऑफ द डेटा सेट. नाउ द मोड, मोड द नेक्स्ट टॉपिक इज मोड ऑफ द डेटा. सो अभी हमने मीन फाइंड कर लिया, रेंज फाइंड कर लिया, मीन फाइंड कर लिया, मीडियन भी फाइंड कर लिया, अब बोलेंगे मोड फाइंड आउट करो. So for mode, I'll take one of the example. How to find the mode? Mode find out करने के लिए suppose यहाँ पर data दिया हुआ है 1, 1,
2, 2, 2, 5, 3, 3, 3, 5, 5, 5. सपोज ऐसे कोई डेटा दिया हुआ है. नाउ व्हाट वी हैव टू फाइंड आउट, वी हैव टू फाइंड आउट द मोड. मोड मतलब क्या, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मोड. मोड मीन्स द हाइएस्ट फ्रीक्वेंसी और द मोस्ट रिपीटेड नंबर. हाइएस्ट फ्रीक्वेंसी ऑफ द नंबर और मोस्ट रिपीटेड ऑफ द मोस्ट रिपीटेड नंबर. सो यहाँ पे हाइएस्ट फ्रीक्वेंसी नंबर की क्या है, वन कितनी बार रिपीट हो रहा है. सी, टू टाइम्स वन, वन रिपीटेड टू टाइम्स. टू कितनी बार रिपीट हो रहा है पूरे सेट में, थ्री टाइम. नाउ थ्री कितनी बार रिपीट हो रहा है यहाँ पे, थ्री टाइम रिपीट हो रहा है. लेकिन फाइव कितनी बार रिपीट हो रहा है, सी हियर एंड द हियर. सो फाइव रिपीटेड हाउ मेनी टाइम्स, फोर टाइम. सो द फ्रीक्वेंसी ऑफ द डेटा इज, और द मोड ऑफ द डेटा इज वॉट इज फाइव. सो मोड ऑफ द डेटा इज फाइव. वाई फाइव, बिकॉज फाइव इज रिपीटिंग मैक्सिमम टाइम हियर. यहाँ पे फाइव चार बार रिपीट हो रहा है, थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है, टू भी थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है, वन टू टाइम्स रिपीट हो रहा है. तो रिपीटिंग वैल्यू फाइव की ज़्यादा है. सो मोड ऑफ द डेटा इज फाइव. ईजी है, जो भी ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है दैट इज योर मोड ऑफ द डेटा. ईजी. सो नाउ हमने फाइंड आउट किया व्हाट इज द डेटा, व्हाट इज द रेंज, व्हाट इज द मीन, मीडियन, मोड. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज अ बार ग्राफ. हाउ टू डू द बार ग्राफ. ओके, सो हाउ टू रिप्रेजेंट अ बार ग्राफ. फॉर बार ग्राफ आई विल टेक वन एग्जाम्पल. सपोज देयर इज अ एग्जाम, मार्क्स एंड सब्जेक्ट. सो लेट्स कंडक्ट आउट ऑफ 10 और अप टू 20, 10, 15, 12 एंड 14. सो 20 मार्क्स का एग्जाम थी, सब्जेक्ट्स इंग्लिश, मैथ्स, देन साइंस एंड द अनदर वन इज गुजराती. सो दिस काइंड ऑफ सब्जेक्ट्स आर देयर, इंग्लिश, मैथ्स, साइंस एंड गुजराती. द रिपीटेडली मार्क्स ऑफ द वन स्टूडेंट 10 मार्क्स, 15 मार्क्स, 12 मार्क्स एंड 14 मार्क्स आउट ऑफ 20. सब उसको बार ग्राफ में रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल ग्राफ कैसे होता है, ग्राफ इज लाइक दिस. द हॉरिजॉन्टल लाइन इज एक्स एक्स एंड द वर्टिकल लाइन इज वाई एक्स. सो इट इज एक्स एक्सिस एंड दैट इज वर्टिकल लाइन इज अ वाई एक्सिस. सो दैट इज नॉट अ प्रॉपर वर्टिकल, सो आई विल मेक इट अगेन. That is x-axis and that is y-axis. So here you can see that the vertical line is a y-axis and the horizontal line is a x-axis. Now we have to represent this data on the bar graph. Before that representing 0, फिर सीधा लेंगे 10, फिर लेंगे 20, 30, 40, 50, 60, 70. राइट. अभी हमारा ग्राफ ड्रॉ करना है, अभी हमारा ग्राफ दिखाना है. सो फर्स्ट इंग्लिश, इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए 10 मार्क्स. सो वो ग्राफ आएगा ऐसे, ये हो गया आपका 10 मार्क्स, सब्जेक्ट हो गया इंग्लिश. नाउ वी हैव टू रिप्रेजेंट मैथ्स. सो मैथ्स इज अ 15. सो 15 कहाँ आएगा, 10 और 20 के बीच में. सो यहाँ पर दैट इज take it the that is maths. Now science. So science के लिए कितने marks है, science में 12 marks. So 12 mark भी कहाँ आएगा, 15 से थोड़ा कम. So यहाँ पर
यह आ गया साइंस। और लास्ट गुजराती, गुजराती में कितने मार्क्स है 14, सो 12 से थोड़ा ज़्यादा, 15 से थोड़ा कम, सो ये आ गया हमारा गुजराती। सो दैट्स हाउ यू कैन रिप्रेजेंट द बार ग्राफ, इजी है। अभी बार ग्राफ तो आपने रिप्रेजेंट कर दिया, नाउ यू हैव टू रिप्रेजेंट डबल बार ग्राफ। डबल बार ग्राफ कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? सपोज दिस इज द मार्क्स ऑफ फर्स्ट सेम, नाउ सेकेंड सेम में द एग्जाम ऑफ द सेकेंड सेम इज आउट ऑफ 50 मार्क्स, सो सेकेंड सेम के मार्क्स कितने होंगे? सपोज यहाँ पे हो गए 35, 40, 45 एंड 50। सो अभी सेकेंड सेमेस्टर के मार्क्स मुझे दिखाने हैं, सो फर्स्ट और सेकेंड सेम के साथ में दिखाने, सब्जेक्ट्स वही रहेंगे, मार्क्स ओनली चेंजेस है, तो साथ में कैसे दिखाऊंगा? 35, सो 35 शुड बी हियर इंग्लिश का, फिर उसके बाद मैथ्स, मैथ्स के 40, सो 40 कहाँ पे? एग्जैक्ट हियर, सो हियर इट इज 40। नाउ द थर्ड सब्जेक्ट साइंस, साइंस 45, सो 45 कहाँ पे आएगा? 45, 40 और 45, 50 के बीच में 45। नाउ 50, एग्जैक्ट 50 इज देयर, सो हियर गुजराती में एग्जैक्ट 50। सो नाउ दैट्स हाउ यू कैन रिप्रेजेंट द बार ग्राफ। नाउ दिस इज द रिप्रेजेंटिंग ऑफ बार ग्राफ। नाउ देर इज अ वन थिंग ऑफ द बार ग्राफ, स्केल, और वेन एवर यू रिप्रेजेंट यू हैव टू मैंशन द स्केल। सो हियर इट इज, स्केल इज वन यूनिट इज इक्वल टू 10 मार्क्स। मतलब वन यूनिट मतलब क्या? वन यूनिट मतलब 0 और 10 के बीच में, जब भी आप ग्राफ देखोगे तो ग्राफ में ऐसे बॉक्सेस होते हैं, उस सो वहाँ पे इन बिटवीन 4 लाइंस होती है। सो यहाँ से काउंट करोगे 1, 2, 3, 4 एंड 5। सो अभी ये दो, एक बॉक्स का डिस्टेंस और जो एक बॉक्स का मेजरमेंट है वो 0 से 10, मतलब द वन यूनिट का मेजरमेंट जो कि हमारे ग्राफ में ऐसा दिया होता है, सो वर्टिकली 1, 2, 3, 4, 5, हॉरिजॉन्टली 1, 2, 3, 4 एंड 5। सो 5 लाइंस वर्टिकली होती है, 5 लाइंस हॉरिजॉन्टली होती है, सो दैट मेक्स वन यूनिट, ऐसा स्क्वायर बॉक्स जैसा बनता है आपके ग्राफ में अगर आप चेक करोगे तो ग्राफ में एक स्क्वायर बॉक्स के एंड बॉटम से टॉप तक का डिस्टेंस जो हम ले रहे हैं उसको बोलेंगे वन यूनिट। वन यूनिट मतलब कितना ले रहे हो, तो मतलब यहाँ से 0 to 10, सो 10 मार्क्स लिए मैंने। अब अगर सपोज 0 to 20 ले रहा हूँ तो एक लाइन कितने की होगी? 0, फिर ये होगी 10, होगी 5 की, देन 5 प्लस 5 10, 10 प्लस 5 15, 15 प्लस 5 20, सो ऐसे करते करते ये लाइन बन जाएगी 5, 5, 5 और 5, सभी लाइन बन जाएगी 5, 5, 5 की। अगर यहाँ पे सपोज मैं डिस्टेंस ले रहा हूँ 40, सो उस हिसाब से ये इंटरचेंज होता रहेगा, सो वन यूनिट इज इक्वल टू आई हैव टू राइट 40 मार्क्स। सो जैसे जैसे मैं यहाँ पे इंटरवल ले रहा हूँ वैसे वैसे मेरा स्केल यहाँ पे चेंज होगा। फर्स्ट यहाँ पे मैंने एग्जांपल में इंटरवल लिया 0 to 10, सो वन यूनिट इज इक्वल टू 10 मार्क्स। सो वैसे ही आपको स्केल ड्रॉ करना है, जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको समझ में आता जाएगा, हम ग्राफ में ड्रॉ करते जाएंगे आपको इजीली समझ में आ जाएगा। सो दिस इज द होल थिंग। नाउ मूविंग ऑन आवर नेक्स्ट टॉपिक, प्रोबेबिलिटी। ओके स्टूडेंट, सो आवर नेक्स्ट टॉपिक इज प्रोबेबिलिटी। सो व्हाट इज प्रोबेबिलिटी? सपोज आई टेक वन एग्जाम्पल, द कॉइन, कॉइन को अगर हम फ्लिप करेंगे तो या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। सो द चांसेस ऑफ द
कमिंग हेड, अगर मुझे हेड चाहिए तो हेड आने के चांसेस कितने हैं, वो कैसे पता चलेगा, व्हाट इज़ द परसेंटेज और व्हाट इज़ द नंबर ऑफ चांसेस बिकमिंग और कमिंग हेड आउट ऑफ द फ्लिपिंग वन कॉइन। सो वन कॉइन जब फ्लिप करता हूँ तो हेड आने के चांसेस कितने, वो कैसे पता चलेगा, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है। सो फॉर दैट देयर इज़ अ फॉर्मूला, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम डिवाइड बाई टोटल नंबर ऑफ आउटकम। अब यहाँ पे मैं एक बार कॉइन फ्लिप करता हूँ और मेरा फेवरेबल आउटकम मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए हेड। सो या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। सो मेरा आउटकम है, मुझे चाहिए क्या, हेड। सो आई वॉन्ट हेड, सो मेरे फेवरेबल आउटकम इज वन। नाउ द टोटल नंबर ऑफ आउटकम मतलब या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, दोनों दो आउटकम हो सकते हैं, या तो होगा हेड या तो होगा टेल। सो टोटल कितने आउटकम हो सकते हैं, या तो हेड या तो टेल, तो टोटल टू आउटकम्स विल बी पॉसिबल। सो द प्रोबेबिलिटी ऑफ कमिंग हेड इज अ 1/2 प्रोबेबिलिटी ऑफ कमिंग, वेन एवर आई टॉस द कॉइन, सो प्रोबेबिलिटी ऑफ कमिंग हेड इज अ 1/2। नाउ द अनदर एग्जाम्पल विल टेक डाइस। नाउ इन द डाइस 1, 2, 3, 4, 5, and 6 नंबर्स आर देयर, राइट। नाउ व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ द नंबर कमिंग 3 or less than 3। सो मतलब यहाँ पे अब प्रोबेबिलिटी 3 or 3 से कम आने की चांसेस कितने हैं, दैट आई हैव टू फाइंड आउट। सो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ कमिंग नंबर 3 or less than 3। सो मेरे डिजायरेबल आउटकम कितने हैं, व्हाट इज माई फेवरेबल आउटकम, फेवरेबल आउटकम 3 या 3 से कम। सो 3 से कम कितने हैं यहाँ पे, 1, 2 or 3, 3 or 3 से कम। तो 3 से कम 1 होगा या तो 2 होगा या तो फिर 3 होगा। सो टोटल मेरा फेवरेबल आउटकम होगी 3, कैसे, या तो 3 या तो 3 से कम। सो 3 से कम में आएगा या तो 1 आ सकता है या तो 2 आ सकता है, राइट। और 3 भी चाहिए हमको, या तो 3 चाहिए या तो उससे कम चाहिए। सो उससे कम में 1, 2। सो टोटल हमारा फेवरेबल आउटकम हुआ 1, 2 and 3। सो फेवरेबल आउटकम इज 3 डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ आउटकम, मतलब आप डाइस रोल करेंगे तो कितने आ सकते हैं, या तो 1 भी आ सकता है, 2 भी आ सकता है, 3 भी आ सकता है, 4 भी आ सकता है, 5 भी आ सकता है और 6 भी आ सकता है। सो टोटल फेवरेबल आउटकम इज व्हाट, 1, 2, 3, 4, 5 एंड टोटल नंबर ऑफ आउटकम इज व्हाट, 1, 2, 3, 4, 5 and 6। सो टोटल नंबर ऑफ आउटकम इज 6। सो 3 divided by 6, सो 3 × 2 = 6, सो 1/2। सो आई कैन से दैट द प्रोबेबिलिटी ऑफ कमिंग 3 or less than 3 नंबर वेन एवर आई रोल द डाइस, सो इट इज़ द प्रोबेबिलिटी इज 1/2। सो दैट्स हाउ यू कैन फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी ऑफ एनी डेटा, इजी, इट इज़ वेरी इजी, वेन एवर यू परफॉर्म द एक्सरसाइज यू विल अंडरस्टैंड प्रॉपरली। सो दैट्स ऑल फॉर टूडे लेसन, नाउ इन द नेक्स्ट वीडियो लेसन वी विल कंटिन्यू विद आवर एक्सरसाइज 3.1।